बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम व्यूअर्स। आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हैं और ये एक दीवान है जिसको मुख्तलिफ़ नाम दिए जा सकते हैं, लेकिन आप अगर इसको रेफ़र करना चाहते हैं तो आप विंग वाला दीवान कह सकते हैं। इसको वंग भी कह सकते हैं, विंग भी कह सकते हैं, कोई भी आप नाम दे सकते हैं, या गोल्डन कलर भी आप कह सकते हैं रेफ़र करने के लिए। तो मार्केट में हर एक ने एक अपना नाम दिया होता है सिर्फ शनाख्त के लिए। तो डिज़ाइन होते हैं, डिज़ाइन में कोई प्रॉपर नाम नहीं है, तो आप इसको रेफ़र करने के लिए विंग वाला दीवान भी कह सकते हैं। तो रिक्वेस्ट करते हैं अपने मैनेजर साहब से कि हमें इसके बारे में जो मेन इंफॉर्मेशन हैं कि इसका देखें, बड़ा एक कंट्रास्ट ज़बरदस्त है, गोल्डन कलर है, साथ में डिको कलर है, और जो इसका कुशन इस्तेमाल हुआ है उसमें एक बड़ा कम्बिनेशन है, बड़ा खूबसूरत लगता है। तो डिपेंड करता है कि आप कहाँ पे प्लेस कर रहे हैं, बाकी आपके फ़र्नीचर का कौन सा कलर है या रूम का आपने पेंट कौन सा किया हुआ है। तो इन सारी चीज़ों के ऊपर डिपेंड करते हुए आप पेंट जो भी करवाते हैं, इसके पॉलिश वाले करवाते हैं, तो वो उस पर मैटर कर रहा होता है। तो ज़रूरी नहीं कि यही कम्बिनेशन जो कंट्रास्ट वाला आप करते हैं इसमें कोई भी पॉलिश यूज़ की जा सकती है। तो इन्फॉर्मेशन मेन लेते हैं कि लकड़ी कौन सी यूज़ होती है, कुशन पे क्या क्या मटेरियल यूज़ होता है, और सारी की सारी डिटेल जो हमें मालूम नहीं है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर। सर, ये जो आपको लकड़ी नज़र आ रही है ना, जहाँ पे पॉलिश हुई है गोल्डन और पेप्सी कलर, ये दो कलर लगे हुए हैं। इसको बेस जो है इसकी वो पेप्सी कलर है और इसके ऊपर गोल्डन जो है ना वो एंटीक किया हुआ है। तो जो ये पॉलिश नज़र आ रही है ये लकड़ी शीशम लगी हुई है, और जो इसके अंदर भी गज़ लगे हुए हैं, लकड़ी लगी हुई है, वो कीकर लगी हुई है। तो ओवरऑल लकड़ी का बना हुआ है, बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल है, बहुत ही अच्छी चीज़ है, बहुत ओवर नहीं है, बहुत ज़्यादा काम नहीं है, डस्ट प्रॉब्लम नहीं है इस दीवान में। और ये जो लास्ट टाइम हमने वीडियो पिक्स शेयर की थी ना आपसे, ये उससे थोड़ा सा और लेटेस्ट है, और वो थोड़ा लंबाई में उसकी कम थी, इसकी लंबाई भी कुछ ज़्यादा है। तो हर बंदा अपने लिहाज से, अपने रूम के लिहाज से ना इसको एडजस्ट करता है। दीवार मुख्तलिफ़ शेप में होते हैं, मुख्तलिफ़ डिज़ाइन में होते हैं, तो कमरे के हिसाब से जो बेड सेट के साथ मेन चीज़ होती है उसके साथ जो सूट करेगा ना, तो वो दीवान उधर एडजस्ट होता है। फोम कुशन वो जो दूसरा सोफ़ा है लास्ट टाइम जो शेयर किया आपके सामने, उसके हिसाब से बिल्कुल सेम वही प्रोसेस इसमें भी हुआ है, लेकिन इसके दूसरे साइड में आपको एक छोटी सी ना मेन वो हाइट नज़र आ रही है जो दूसरी साइड है, वन साइड है, और वन साइड के ऊपर भी थोड़ा फोम लगा हुआ है। तो ये उससे थोड़ा डिफरेंट है और अच्छी चीज़, उससे ज़्यादा ये अपग्रेड है, उससे ज़्यादा इसकी सेल है। अच्छा, इसके डायमेंशन के बारे में थोड़ा सा बता देंगे कि इसकी हाइट कितनी है या लेंथ कितनी, लेंथ बढ़ाई भी जा सकती है? नहीं सर, इसकी लेंथ हम नहीं बढ़ा सकते, ये स्टैंडर्ड चीज़ होती है। इसको अगर बढ़ा देंगे तो फिर इसमें टेक्निकल पॉइंट होते हैं, वो ख़राब हो जाते हैं और इसके ना टूटने का ख़दशा होता है। तो इसकी लेंथ मैक्सिमम जो होती है वो 5 फीट होती है, 5 फीट से 2-3 इंच ऊपर हो जाएगी, और हाइट जो है इसकी वो 4 फुट है। ठीक है। डियर व्यूअर्स, आपने सुना जो भी इसके बारे में डिटेल्स थी वो हमने बताने की कोशिश की। अगर फिर भी आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, और इसकी लेटेस्ट प्राइसेस जो हैं मार्केट के हिसाब से, मार्केट में क्या चल रही हैं वो भी अपनी वेबसाइट पे हम शो करेंगे, और हमारी प्राइसेस कौन सी हैं वो भी हम अपनी वेबसाइट पे शो करेंगे। तो लेटेस्ट आइटम्स को आप विज़िट कर सकते हैं, और भी बहुत सारे आइटम्स जो यहाँ पे अभी तक हमने आप लोगों के साथ यहाँ पे यूट्यूब पे शेयर नहीं किए, तो आप वहाँ पे वेबसाइट पे जाकर देख सकते हैं, प्राइसेस डिटरमिन कर सकते हैं, और हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। मज़ीद इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो ले सकते हैं। हमारी वेबसाइट का एड्रेस है www.chenurwoodwork.com, और हमारा व्हाट्सएप और सेल नंबर है 0335706226। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।